क्या इस किसान के लिए एक सब्सक्राइब तो बनता है। मैं चला किसान की मदद करने खेत में। ये खेत में हक कौन दिया बे? चचा ऐसे ऐसे रोपिए, किसान में ज़्यादा खेती मेहनत फसल अच्छा आएगा। अरे चचा कितना खुश है जी, आपको कुछ होना नहीं चाहिए। तेरी करके आपको मारे की धमकी दिया कोई जी? अरे हम अकेले काफ़ी। अरे तेरा माँ का घेर लिया, हमको मार हो जाएगा मेरा। अरे चला दुन्नू मारेगा मिलकर। अरे बजरंग बली की कृपा होगी, सब अच्छा होगा। आज मारा कल हम मारे।